રાજ્યમાં વર્તાશે ઠંડીનો ચમકારો. હવામાન વિભાગની ઠંડી અંગે આગાહી. મોટાભાગના જિલ્લાઓના તાપમાનમાં ઘટાડો નોંધાયો. વિવિધ જિલ્લાના તાપમાનમાં 2-3 ડિગ્રીનું ઘટાડો. तो अमदावाद में लघुत्तम तापमान 17.5 डिग्री, गांधीनगर में 17.8 डिग्री, 24 कलाक में 1 डिग्री तापमान घट्यू. नलिया में सौथी ओछू 13 डिग्री तापमान नोंधायो. जूनागढ़ में अंगरोल में डीएपी खातर की अछत ने कारण खेडूतों ने हालाकी. खेडूतो रातथी डीएपी खातर लेवा माटे लाइन लगावा माटे मजबूर. मात्र एक थेली खातर आपता लाइन में उभेला खेडूतों में भारे रोष. खेडूतोए होबाळो करता पुलिसे स्थल पर पहुंचीने मामलो थाळे पाड्यो. राजकोट उपलेटामां डीएपी अने एनपीके खातरनी अछत. शियाळु पाकना वावेतर टाणे ज खातरनी तंगी. डीएपी खातर लेवा खेडूतोनी लांबी कतारो जोवा मळी. खेडूतो खातर लेवा वहेली सवारथी लाइनमां उभा रहेवा मजबूर. पूरता प्रमाणमां खातर न मळता खेडूतो परेशान. जूनागढ़ माड़िया हाटीनामा पण डीएपी खातर मळवामां मुश्केली. खेडूतोने डीएपी खातरनी मात्र 2 थैली आपता नाराजगी. डीएपी खातरनो वधु जत्थो आपवा खेडूतोनी मांग. हजू वधु खातरनो जत्थो उपलब्ध करवा तंत्रने अपील. जूनागढ़ में टीवी9 अहेवाल बाद तंत्र सफाळू जाग्यू. आज थी टेकाना भावे मगफळी की खरीदी शुरू कराई. प्रथम दिवसे 10 खेडूतोने बोलाववामां आव्या. खेडूतोने मगफळीना एक मणना भाव 1356 रूपया मळ्या. मगफळीना पोषणक्षम भाव बोलाता खेडूतोमां खुशी. આવતીકાલથી વધુ ખેડૂતોને ખરીદી કેન્દ્ર ખાતે બોલાવવામાં આવશે. ગઈકાલે ખરીદી માટે ચાલુ કરાયેલું સેન્ટર બંધ કરાતા ખેડૂતોએ ઠાલવ્યો હતો રોષ. ટીવી9 દ્વારા ખેડૂતોની રજૂઆત લઈને તપાસ કરવામાં આવી હતી. પ્રાંત અધિકારીએ બેઠક યોજી ખરીદી શરૂ કરવા મુદ્દે નિર્ણય કર્યો હતો. પંચમહાલના કાલોલમાં નેવારિયા ગામે માઇનોર કેનાલ તૂટી. કેટલીક જગ્યાએ માઇનોર કેનાલ જર્જરિત હાલતમાં હોવાથી ગાબડા પડ્યા. રવિ પાક માટે માઇનોર કેનાલમાં છોડાયું હતું સિંચાઈનું પાણી. કેનાલ તૂટવાને કારણે પાણી ખેતરમાં ફરી વળ્યા. નર્મદાની માઇનોર કેનાલના પાણી ખેતરમાં ઘૂસ્યા. રવિ સિઝનનો પાક લેવાના સમયે જ ખેતરોમાં પાણી ભરાતા ખેડૂતો રોષે ભરાયા. કેનાલની યોગ્ય સફાઈ અને રિપેરિંગ ન કરાતું હોવાનો ખેડૂતોનો આક્ષેપ. છેલ્લા ઘણા વર્ષોથી કાલોલ પંથકના ખેડૂતો આ સમસ્યાનો કરી રહ્યા છે સામનો, તેવો આક્ષેપ લગાવવામાં આવ્યો. મહીસાગર જિલ્લામાં બની બેઠેલા નકલી ખેડૂતોમાં ફફડાટ. કાનપુરના સીતાજી જેઠાજી વણજારાને બિન ખેડૂત તરીકે જિલ્લા કલેક્ટર જાહેર કર્યા. જિલ્લામાં નકલી ખેડૂતો અસલી ખેડૂતોની જમીનો ખરીદી ગેરકાયદે વહીવટ કરતા હોવાની રાવ ઉઠી. અમદાવાદ ખ્યાતિ હોસ્પિટલમાં દર્દીના ઓપરેશન કાંડનો કેસ. આરોપી તબીબ પ્રશાંત વજીરાણીને ગ્રામ્ય કોર્ટમાં રજૂ કરાયો. ડોક્ટર વજીરાણીના 25 નવેમ્બર સુધીના રિમાન્ડ મંજૂર. તબીબે કરેલા ઓપરેશન બાદ 2 દર્દીઓના મોત થયાનો આરોપ. ખ્યાતિ હોસ્પિટલના સીઈઓ અને કેસના સહ આરોપી ચિરાગ રાજપૂતના ઘરે પણ કરાઈ તપાસ. ઘટનાના બીજા દિવસે ચિરાગ રાજપૂતે પોલીસ તપાસમાં સંપૂર્ણ સહયોગ આપવાની વાત કરી, પરંતુ હાલ તે ફરાર છે. પોલીસને ચિરાગ રાજપૂતના ઘરની બહાર કેટલાય દિવસથી પડી રહેલા છાપા અને ફૂલના પડીકા મળી આવ્યા. ભાવનગરમાં રખડતા ઢોરનો આતંકી યથાવત. રખડતા ઢોરે ભાવનગર શહેરના પૂર્વ મેયર મેહુલ વડોદરિયાને રૂપાણી સર્કલ પાસે અડફેટી લેતા ઇજાઓ થતા સારવાર માટે ખસેડાયા. શહેરમાં દર 15 દિવસે આ રીતના બનાવ બનતા હોવાની સ્થાનિકોમાં ચર્ચા. ભાવનગર શહેરમાં રખડતા પશુઓનો ત્રાસ યથાવત. પોલીસના ફૂટ પેટ્રોલિંગ દરમિયાન પશુઓ આડા આવ્યા. રેન્જ આઈજી અને એસપીને પણ ચાલવામાં મુશ્કેલી પડી. રખડતા ઢોરની સમસ્યા દૂર કરવા સ્થાનિકોની માંગ. અંકલેશ્વરમાં પાડોશીઓ સાથેની તકરારમાં કારમાં સળગાવાઈ. 2 મહિલાઓએ રાત્રિના સમય લગાવેલી આગને કારણે કાર છે એ બળીને ખાક થઈ ગઈ. કાર પર જ્વલનશીલ પદાર્થ છાંટી આગ ચંપી કરતી મહિલાઓ સીસીટીવીમાં કેદ થઈ, જેના ફૂટેજ પણ સામે આવ્યા. 2 દિવસ પહેલા પાડોશીઓ વચ્ચે તકરાર થઈ હતી કે જે બાદ મામલો ઉગ્ર બનતા આગ ચંપી કરી. પલ્લવી પાટીલ નામની મહિલા સામે સ્થાનિકોએ આક્ષેપ કર્યા. કહ્યું કે મહિલાએ અન્ય કારમાં આગ લગાવવાની પણ ધમકી આપી. ઉપરાંત આરોપી મહિલાએ અપશબ્દો બોલી લોકોના ઘર ખાલી કરાવવાની ધમકી આપ્યાનો પણ સ્થાનિકોએ આરોપ લગાવ્યો.
वडोदरामां पूर्व काउंसिलरना पुत्रनी हत्या केसनो रिकन्स्ट्रक्शन करायो। पोलीसे मुख्य आरोपी बाबर पठाणने साथे राखी समग्र घटनानो रिकन्स्ट्रक्शन कर्यो। हत्याने कई रीते अंजाम आप्यो ते मुद्दे पोलीसे आरोपीओनी वीडियोग्राफी करी पूछपरछ करी। वडोदरामां पूर्व काउंसिलरना पुत्रनी हत्या मामले पोलीसकर्मीओनी बदली। कारेलीबाग पोलीस स्टेशनना 17 अधिकारी अने कर्मचारीओनी सागमटे बदली कराई। तमामने बदली करायेला स्थळे तात्कालिक फरज पर हाजर थवा आदेश। अमदावादमां डिजिटल अरेस्ट करती राजस्थानी गैंगना सभ्यो झड़पाया। वृद्धने फोन करी सीबीआईना अधिकारी तरीकेनी ओळख आपी हती। पार्सलमां ड्रग्स, पासपोर्ट, एटीएम कार्ड वळ्यानी खोटी फरियाद करवानी आपी हती धमकी। वृद्धने 3 कलाक सुधी डिजिटल अरेस्ट करीने 11 लाखनी रकम पड़ावी। पोलीसे 2 राजस्थानी आरोपीओनी धरपकड करी। अदाणी पर लागेला आरोप मुद्दे राहुल गांधीए कह्युं कि गौतम अदाणीए भ्रष्टाचार करीने मिलकत उभी करी। पीएम मोदी अदाणी ने बचावी रहा छे तो बीजेपी सांसद संबित पात्राए कह्युं कि खोटा आरोपो लगावा ए राहुल गांधीनी आदत। राहुल गांधी अदाणी पर लांच आपवाना मामले पण प्रहार कर्या। कह्युं कि अमेरिकन तपास एजेंसी अदाणी पर 2000 करोड़ नो भ्रष्टाचार कर्यो छे तेम छतां धरपकड़ करवामां नथी आवी। अदाणी जेलनी बहार केम छे सवाल करी अदाणीनी धरपकड़नी मांग करी। संसदमां पण अदाणीनो आ मुद्दो उठाववानी राहुल गांधीए मांग करी। जामनगरनी जेजी हॉस्पिटलमां सफाई कामदारोनो विरोध। कॉन्ट्राक्ट एजेंसी द्वारा मुकायेला कामदारोना सूत्रोच्चार साथे देखावो। बंसी एजेंसीना कर्मचारीओने 8 वर्षे पण नथी मळ्या पीएफना नाणा। कॉन्ट्राक्ट एजेंसी द्वारा मासिक वळतरमांथी कपाती हती पीएफनी रकम। 8 वर्ष बाद पण पीएफनी रकम न मळता कामदारोमां रोष। जामनगरनी सरकारी हॉस्पिटलना ऑर्थोपेडिक विभागमां मशीन बंद। जीजी हॉस्पिटलमां आईआईटीवी मशीन बंद थता दर्दीओना ऑपरेशन अटवाया। छेल्ला 1 अઠવાડિયાથી મશીન બંધ હોવાથી દર્દીઓને હાલાકી। મોટાભાગના કેસમાં આઈઆઈટીવી વિના ઓપરેશન કરવું અશક્ય હોય છે। ટૂંક સમયમાં જ મશીન કાર્યરત થવાનો હોસ્પિટલ તંત્રનો દાવો। जामनगर में मनपानी कचरा की गाड़ी में कंस्ट्रक्शन कचरो भरवानो आक्षेप। पक्षना कॉर्पोरेटरे सोलिड वेस्ट विभाग की कामगीरी सामे सवाल उठाया। कचरा की साथे माटी और पत्थरों भरीने मोटा बिल बनावता होवानो दावो। अमदावाद में अमराईवाड़ी शिवम विद्यालय में एनएसयूआई उग्र विरोध। शाला की छत पर गैरकायदे मोबाइल टावर लगावा मुद्दे विरोध कर्यो। शिक्षणाधिकारी ने नोटिस बाद पण टावर नहीं उतारता आचार्य ने ऑफिस सामे नकली नोटो उछाड़ी। विरोध ने कारण शाला नियमों ने नेवे मूकी विद्यार्थियों ने रजा आपी दी थी। वडोदरा शहर में भूवा पड़वानो सिलसिलो यथावत। निजामपुराना सरदारनगर नजीक 10 फूट ऊंडो भूवो पड़ो। रस्ता पर पसार थता वाहन चालक सहित स्थानिकों ने हालाकी भोगवानो वारो आव्यो। भूवो पड़ो ते रोड नीचे थी भूखीनु पाणी पसार थई रह्युं छे। सवारकाम 15 दिवस सुधी चाले तेवी शक्यता। तात्कालिक भूवानुं पुराण करवा स्थानिकोनी मांग। सूरत में ईकेवायसी करावा माटे लोकोने हालाकी। सूरत जिला सहित शहर में पण चिंताजनक स्थिति। शहर की विविध पुरवठा कचेरी में लांबी कतारो। रेशन कार्ड लाभ माटे ईकेवायसी कराई छे फरजियात। ईकेवायसी माटे पूर्णा पुरवठा झोन कचेरी पर सवारथी लाइन। केवायसी अपडेट काम में मुश्किली अंगे कांग्रेस नो विरोध। कांग्रेस पुरवठा विभाग ने ऑफिस पासे धरना। 15 अलग अलग जगह कांग्रेस कार्यकर्ता विरोध। कांग्रेस कर्मचारी ने नकली नोटो आपी प्रदर्शन कर्यू। रूपया वगर केवायसी अपडेट न थतु होवानो आक्षेप। सूरत नी पाल ग्रीन सिटी में धर्म सम्मेलन दरमियान होबाळो। शालोम धर्म सम्मेलन नो वीएचपी बजरंग दल कार्यकरो अने ग्रीन सिटी ना रहीशोए विरोध नोंधाव्यो। ख्रिस्ती मिशनरी ग्रीन सिटी ना क्लब हाउस में शालोम धर्म सम्मेलन नो आयोजन कर्यु हतु। रहीशो अने हिंदू संगठनोए विरोध करता मामलो थाळे पाड़वा पाल पोलीस पण पहोंची हती घटनास्थले। राजकोट रेलवे स्टेशन पर प्लेटफॉर्म नंबर 4 पर सुविधाओं अभाव। असुविधा मुद्दे हास्य कलाकार जय छनियाराए सवाल उठाया। प्लेटफॉर्म सुधी पहुंचवा लिफ्ट के एस्केलेटर न होवाथी वेठवी पड़ी रही है मुश्किली। पोते पण दिव्यांग होवाथी हास्य कलाकार जय छनियाराए मुद्दो उठाव्यो। दिव्यांगो अने सीनियर सिटीजन ने सुविधा आपवानी तेमणे मांग करी।
राजकोट रेलवे स्टेशन पर हास्य कलाकार जय छनियारा नो वीडियो वायरल थवानो मुद्दो। रेलवे स्टेशन पर दिव्यांगो ने पड़ती मुश्किली नो वीडियो छे ए वायरल कर्यो छे। आ मुद्दे राजकोट रेलवे विभाग ने स्पष्टता कहू के पार्सल ऑफिस पासे थी दिव्यांगो माटे अलग थी पाथवे बनावेलो छे, त्यांथी प्लेटफॉर्म सुधी पहोंची शकाय छे। राजकोट जसदण विछिया पंथक में 3 दिवस नहीं मळे पाणी। 60 गाम में आवतीकाल 24 नवम्बर सुधी 3 दिवस पाणी पुरवठो बंद रहेशे। मोडुका हेडक्वार्टर्स में पाइपलाइन रिपेरिंग की कामगीरी होवाथी पाणी कापनी जाहेरात कराई छे। विछिया ने भडली जूथ हेठळना 60 गामों में पाणी पुरवठो नहीं मळे। समारकाम पूर्ण थता पाणी पुरवठो कार्यरत थशे। आपना धारासभ्य चेतर वसावा राजपीपळा खाते धरना कार्यक्रम में जोड़ाया। मां कामल फाउंडेशन संस्था विद्यार्थियों ओरिजिनल सर्टिफिकेट आपती न होवाना लागे आरोप। फीना रूपया उघरावी विद्यार्थियों ने परीक्षा आपवा न देता होवानो आरोप। बोगस संस्था सामे कार्यवाही करवानी मांग। कोल्डप्ले की ऑनलाइन टिकट लेनारा माटे चेतवणी। वडोदरा में थई कोल्डप्ले की टिकट ना नामे छेतरपिंडी। सोशियल मीडिया पर टिकट खरीदवा जता विद्यार्थी छेतराई। 31,000 में खरीदेली 6 टिकट निकली नकली। विद्यार्थी सतर्कता ने कारण 31,000 में 24,000 परत मळ्या। दाहोद जिला में खरीज माफियाओ बेफाम। जेटीएस प्रमुख की गाड़ी ने टक्कर मारी जान थी मारी नाखवानो रेती खनन माफियानो प्रयास। खाण खनिज माफियाओ खुल्लेआम करी रहा छे दादागिरी। जेटीएस प्रमुखे खनिज माफियाओ की गाड़ी रोकी घटना की जाण खाण खनिज विभाग ने करी। जेने पगले खनिज माफियाओ जान थी मारी नाखवानी धमकी आपी। खनिज माफियाओनो चोरी उपरथी सीना जोरी जेवो खाट। वायरल वीडियो ने टीवी 9 नथी करतुं पुष्टि। राजकोट जसदण तालुका में वीज चेकिंग हाथ धरायू। आटकोट सहित ग्राम्य विस्तारों में पुलिस बंदोबस्त साथ वीज चोरी की आशंकाए चेकिंग हाथ धरू। अक्षर फीडर और रहेणा इंडस्ट्रीज विस्तार में विविध टीमों बना कार्यवाही हाथ धराई। चेकिंग अंते मोटा पाये वीज चोरी पकड़वानी शक्यता। सूरत ओलपाड़ना बोलाव पास आर्यम शाला की बेदरकारी। गत सांजे शाला केम्पस में रमत एक विद्यार्थी शाला की दीवाल कूदी गयो। अन्य विद्यार्थियों द्वारा शाला स्टाफ ने जाण करी हती। शाला स्टाफे आसपासना विस्तार में हाथ धरी हती शोधखोळ, परंतु बाळक न मळ्यो। अनेक कलाकों बाद पण बाळकनी भाळ न मळता शालाए परिवारजन ने जाण करी। मोड़ी रात्रे शालाए पहोंचेला वालीओए कर्यो कीम पोलीसनो संपर्क। बाळक एकलो रिक्षा अने सरकारी बस में बेसी वतन राजपीपळा पहोंची गयो हतो। जो कोई दुर्घटना घटी होत तो जवाबदार कोण ते सवाल। सूरत में व्हाइट प्रोजेक्टर लाइट लगावनार वाहन चालकों सामे पुलिस की कार्यवाही। वाहन चेकिंग दरमियान पुलिस ना ध्याने आवता वाहन चालकों ने दंड फटकार्यो। एलईडी प्रोजेक्टर लाइट ने कारण लोगों की आंखों अंजाई जता अकस्मात भय रहे। गुजरात में प्रथमवार एलईडी प्रोजेक्टर लाइट विरुद्ध की डीसीपी विजयसिंह गुर्जर की कार्यवाही ने लोगए पण बिरदावी। सूरत महानगरपालिका कार्यपालक इजनेर केतन देसाई सस्पेंड। हजीराना उद्योगों ने पाणी पूरू पाड़वाना टेन्डरिंग में फायदो करावा मामले कार्यवाही। एमओयू विना टेन्डर खोली भावताल पण करी देवामां आव्या होवानो आक्षेप। 1.5 वर्ष में 1,000 करोड़ प्रोजेक्ट की कोस्टिंग 1,850 करोड़ करी देवानो खुलासो। केतन देसाई ने सस्पेंड करवा मामले धारासभ्य वीनू मोरडियाए प्रतिक्रिया आपी। मोटो आरोप लगाव्यो के एसीबी मार्फते समग्र कौभाड़ी तपास थवी जोईए। केतन देसाई साथ मुख्य सिटी इंजीनियर अक्षय पंड्यानी पण शंकास्पद भूमिकानो आक्षेप कर्यो। केतन देसाई की आवक अने मिलकत अंगे पण तपासनी मांग। सूरत में मांडवी बहुवा बाद बारडोली में दीपड़ा की दहशत। मढ़ी पासेना वासफुई रोड पर दीपड़ो जोवा मळ्यो हतो, जेनो वाहन चालके वीडियो बनावी वायरल कर्यो। शेरड़ी कापणी शुरू थता गामडाओमां रहेणाक विस्तार तरफ जई रह्या छे दीपड़ाओ। नवसारीना गणदेवी तालुकामां दीपड़ो पांजरे पुरायो। एंधल गामना माना विस्तारमां कदावर दीपड़ाने पांजरे पूरवामां सफलता मळी। 2 दिवस पहला खेतरमां दीपड़ाए मारण कर्युं हतुं, जे बाद वन विभागे शिकार साथे पांजरा गोठव्या हता, जेमां दीपड़ो कैद थता लोकोए राहतनो श्वास लीधो। गीर सोमनाथ उना में दीपड़ो रहेणाक मकान सुधी धसी आव्यो। रफाड़ेश्वर मंदिर पासेनी सोसायटी में आवी चढ़ेला दीपड़ाना सीसीटीवी फूटेज सामे आव्या। मकाननी दीवाल पर दीपड़ो पहुंची जाय छे, जो कि श्वान आवी जता दीपड़ो तरत भागी गयो।
दीपड़ानी विस्तार में हाजरी थी लोगों में भयनो माहौल। गीर सोमनाथ में राज्य सरकार ने 11वीं चिंतन शिविर आयोजन, 3 दिवस सुधी सोमनाथ में चिंतन शिविर, प्रधानमंडल सभ्य कलेक्टर टीडीओ सहित 198 पदाधिकारी जोड़ाया। प्रथम दिवसे कर्मयोगी 6 सिद्धांतों पर प्रवचन। सीएम भूपेन्द्र पटेले सोमनाथ महादेव दर्शन कर चिंतन शिविर की शुरूआत की। सोमनाथ मंदिर में महादेव की विशेष पूजा अर्चना कर प्रजा की सुखाकारी समृद्धि और स्वस्थ जीवन की सीएमए करी प्रार्थना। आम आदमी पार्टी नेता प्रवीण रामे इको झोन मुद्दे मळवा सीएम पासे समय मांग्यो। सोमनाथ में चाली रहेली चिंतन शिबिर दरमियान रजूआत करवा पत्र लखी समय मांग्यो। इको झोन अने जिल्लाना अन्य सड़कता मुद्दा पर चिंतन करवानी रजूआत करी। समय नहीं फाळवाय तो खेडूतो साथे चिंतन शिबिरना स्थळे पहोंची जवानी पण पत्र में चीमकी उच्चारी। भाजप संगठन की रचना अंगे आवतीकाले महत्वनी बैठक। दिल्ली में राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डाए बोलावी महत्वनी बैठक। तमाम प्रदेश अध्यक्ष संगठन महामंत्री संगठन पर्वनाधिकारी भाग लेशे। गुजरात में प्रदेश अध्यक्ष सी आर पाटिल संगठन महामंत्री रत्नाकर और चूंटी इंचार्ज उदय कानगढ़ की टीम बैठक में भाग लेशे। अमदावाद में कांग्रेस पूर्व प्रदेश अध्यक्ष भरत सिंह सोलंकी जूथ करशे शक्ति प्रदर्शन। 26 नवम्बरे भरत सिंह सोलंकी जन्मदिवसे जन योद्धा दिवस तरीके उजवाशे। योद्धाना कमबेक नी उजवणीना लखाण साथे पोस्टर कार्यकरोए वायरल कर्या। अगाउ पण भरतसिंह सोलंकी ग्रुप करी चुक्या छे खानगी बैठको। भरतसिंह सोलंकी फरी सक्रिय थाय तेवा एंधाण। गुजरात महिला कांग्रेसना कार्यकारी अध्यक्ष पदे गीताबेन पटेलनी निमणूक। महिला कांग्रेसना सदस्यता अभियानना प्रभारी तरीके पण जवाबदारी। लोकसभा चूंटणी समय जेनी ठुम्मर उम्मीदवार होवाथी जवाबदारी सौंपाई। अमदावाद में बुटलेगरे करेली ठाकुर युवक की हत्या मुद्दे अल्पेश ठाकुर निवेदन। कहू के हूँ स्वीकारू छू के हप्ताखोरी में केटलाक नेताओं अधिकारियों की साठगांठ है। ते भ्रष्ट अधिकारी और भ्रष्ट नेताओं लीधे असामाजिक तत्वों बेफाम बनया और गुनाखोरी वधी। धारासभ्य अल्पेश ठाकुर ने मृतक युवा परिवारजनों ने मिली सांत्वना पाठ।